दोस्तों, डॉक्टर साहब का काम के लिए एक कमेंट जरूर करें। गैस और एसिडिटी का इलाज कर रहे हैं। लूज करें, बिल्कुल धीरे धीरे सांस लें, टाइट टाइट ना लें। गुड वर्क, गुड, बेटर और बेस्ट दोनों घुटना मोड़ दें। अब धीरे धीरे सीधा करें, धीरे धीरे करें, बस हो गया, ना भी सेट।